Hi everyone, तो अगर आपका bank account State Bank of India में है और आपको जानना है आपका net banking का user name तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे इसी का process इसके लिए आपके पास आपका CIF number उना वह ज़रूरी है अगर आपके पास आपके bank की passbook है तो passbook की first page पे back account details की साथ CIF number भी mentioned होता है लेकिन अगर किसी वज़र से आपके पास आपका passbook नहीं है तो screen पे दिखागे इस number पे call करके आप अपना CIF number भी जान सकते हैं तो चलिए देखते हैं कि किस तरह से आप घर बेठी अपना user name या user ID जान सकते हैं इसके लिए Google पे type करें SBI फर्स नूबर पे आपको SBI की official website दिखेगी इस पे क्लिक करें अब website के home screen पे आपको दो option दिखेंगे personal banking और corporate banking का यहाँ पे personal banking पे क्लिक करें अगली screen पे continue to login पे क्लिक करें इसके बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको username और password एंटर करके login करना है इसके साइड में एक option दिया है forgot username और login password इस वाले option पे क्लिक करें अगली screen पे आपको drop down से select करना होगा अगर आप अपना password भूल गए हैं तो आप यहाँ पे forgot my login password सेलेक करकी आप अपना password भी reset कर सकते हैं लेकिन अभी हम यहाँ पे username ढूड रहे हैं तो forgot username सेलेक करें इसके बाद next बटन पे क्लिक करें अब अकलो cif number एंटर करें cif number कैसे ढूड़ना है यह आपको वीडियो की स्टार्टिंग में बताया है इसके नीचे अपनी country सेलेक करें इसके नीचे अपना registered mobile number एंटर करें जो आपके bank account से link है इसके नीचे capture code एंटर करके submit बटन पे क्लिक करें अब आपकी mobile number पे एक OTP आएगा OTP एंटर करके submit पे क्लिक करें इसके बाद अगली स्क्रीन पे आप अपना user ID देख सकता है